क्या आपने कभी सोचा है कि स्टमक में से अजीब-अजीब सी साउंड्स क्यों आती है? तो बेसिकली ये साउंड सिर्फ भूख की वजह से नहीं आती। हमारा स्टमक कंटिन्यूअसली कॉन्ट्रैक्ट करता रहता है ताकि फूड और वाटर लिक्विड्स डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में कंटिन्यूअसली मूव कर सके। इन मूवमेंट्स की वजह से वाइब्रेशन क्रिएट होती है और ग्राउलिंग साउंड प्रोड्यूस होती है। इवन जब स्टमक खाली होता है, एम्प्टी होता है, तब भी डाइजेस्टिव वर्क चलता रहता है। स्टमक एम्प्टी होने पर आवाज़ ज़्यादा तब इसीलिए सुनाई देती है क्योंकि वहाँ पे खाना नहीं होता साउंड को ऑब्जॉर्व करने के लिए। साउंड जो प्रोड्यूस होता है ये साइन है कि आपकी बॉडी में डाइजेशन अच्छे से हो रहा है। नेक्स्ट वीडियो हमारी होगी कि हमारी मसल्स कैसे कॉन्ट्रैक्ट करती है, उसके लिए सब्सक्राइब कर लेना।